गाइड। और ये क्या चीज़ है? अच्छा ड्राइंग। वो अच्छा ये बनाएगा ये भी एक हुनर है, बहुत बड़ा हुनर है। चलिए दो पार्ट काट दिया। ओके ओके उसको ट्राई किया ताकि उसके बराबर उसको मेटल का जो है ना वो कुछ हेल्प आउट करता होगा। अच्छा जी ये क्या चीज़ को overcooked it overcooked it ओह ओवन के अंदर यार, नहीं यार ओवन के अंदर रखा हुआ है ओवन के अंदर बेक कर रहा है यार स्टील को लोहे में यार। what the heck सोल्यूशन निकाला होना उसने। इतना थिन हो गया है उसका आगे वाला हिस्सा आ गया। वाह यार, दो ब्लेड को ये कंबाइन करेगा, लेकिन ये करेगा क्या यार? उसके कुछ क्या देख रहा है? बहुत शार्प, बिल्कुल शीशे की तरह। वाह यार, क्या कर क्या रहा है? ये क्या लगा रहा है? ओए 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 ओए
ओ नहीं यार, वाह यार, मतलब कि सोड के वो बीच में जो जगह खाली छोड़ी थी उस पे एलईडी लाइट लगाने लगा। वाह यार, ओए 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 ओए, gotta be kidding me यार, वाह। वाह यार, चलिए बन गया। ओए ओए ओए, उनके बिल्कुल बीचों बीच में से, वाह। ओए ओए ओए, शार्पनेस चेक करो तुम, अभी इसने काटना हो रहा है। ओए यार, वाह यार, ऐसा ऐसा जो लुक निकल रहा है ना सोड का, मीन इट इज सो गुड। पीछे वो तेल लगाने वाला है। आगे लेकर जाएगा जबरदस्ती यार, ये क्या है? ओह अच्छा, तो मजीद शार्प करने के लिए। ओह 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 ओह, यार यार, ओए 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 ओए, अब ये हिस्सा बनाना है पतली सी प्लेट के जरिए। Okay. ओह अच्छा, ये बनने वाला है वो। वो तो सीधा भी नहीं है, वो जो है सीधा हो गया। ओह अच्छा, तभी उसको तिरछा रखा हुआ था। ओए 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 ओए, गुड हो गया यार। ऐसे चीज़ों से यार वो, मतलब यार ये टोटली जो जंक चीज़ें उनसे भी वो बनाई जा रहा है यार, वाह। वाह यार, ओए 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 ओए, अच्छा यहाँ से इसको उसने वो निकाला है, गुड यार। अच्छा अब इसके अंदर इसको फिट करेगा ये, नहीं होगा, नहीं होगा। ओके, ओह हो, अच्छा, लेकिन अभी भी छोटा है। ठीक है जी, इसको मज़ीद कस्टमाइज कर रहा है वो। ठीक हो गया, क्या हो गया? चलिए, एडिशनल ग्राउंड, ठीक है, बस सही है, चल रहा है। It's working now. Let's see how it will gonna fix.
देयर। ओके, अब इसको इसके अंदर फिक्स करना है, ठीक है, और ये बनना है। ओके, हो गया। वाह, let's see what else he's gonna make it. ओह अच्छा, ये पेंट को खत्म कर रहा है पूरा। वाह यार, ओए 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 ओए, वाह। ओहो, इसके ऊपर स्टिकर अलग से लगाया जा रहा है यार। इसकी एंडिंग देखते हैं कि कैसा सोड बनता है यार। हम स्टिल गेटिंग क्यूरियस, क्योंकि साइबर पंक जो है ना, वो गेम जो आया उस पर जॉन विक का भी इन्होंने वो टीम डाला हुआ है, तो लेट्स सी। ओके, ये इतना आहिस्ता आहिस्ता बनने की कतार पे। ओए ओए ओए, ऑरेंज पूरा उस पे दिया हुआ है। वाह यार, ओए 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 ओए, वाह, oh wow यार, ओए what was it bro? काट भी रहा है यार, वाओ, ओए यार, एन ऑसम यार, बहुत कमाल का यार, इट्स डबल थम्स अप थिंग, वाओ, ओए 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 ओए, फुल ग्लोइंग, वाओ यार, वाओ यार, यार इस बंदे का यार क्या कमाल का सोड बनाया यार इसने, ओए ओए ओए। जब से ये साइबर पंक लॉन्च हुआ है ना, तब से लोग क्रेजी उसके अंदर जॉन विक को भी देखते हुए, और यार उसके उस गेम के थीम का यार इन्होंने सोड बनाया है। आई मीन fabulous यार, fantastic, wow. I mean, I cannot make myself to be keep saying it. Wow, wow, wow. यार इतना awesome, definitely। शुरू में वो ऐसा इरिटेटिंग टाइप का कुछ लग रहा था कि यार ये क्या मैं देख रहा हूँ, लेकिन बाद में जैसे वो बिल्डअप होता गया यार, डेफिनेटली ऐसे चीज़ों को पेशेंस लगता है यार। इस बंदे ने कितने दिन लगाएंगे उस सोड के ऊपर, जाहिर सी बात है एक दिन लगा नहीं होना, 2 दिन नहीं लगा होना, मैं जहाँ तक मैं गैस कर रहा हूँ कम से कम महीना 1.5 महीना तो लगाया होगा इसके ऊपर। कभी इस पे काम करना, कभी उस पे काम करना, क्योंकि यार इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग टू मेक इट यार। बहुत ही आला, बहुत ही कमाल का यार सोड देखने को मिला यार, लिटरली। अगर किसी को इस तरह की वीडियो से अगर कोई है, किसी के पास मतलब कि फास्ट फॉरवर्डिंग पे जो दिखाते हैं, कोई भी चीज़ बनाते हैं, गाड़ी का न्यू मॉडल बनाते हैं, या फिर कोई और चीज़, मोबाइल को रीमॉडिफाई करते हैं, या फिर कोई सोड बनाते हैं, तो जस्ट डू लेट मी नो अंडर द कमेंट सेक्शन बिलो यार। आई विल डेफिनेटली वुड लाइक टू वॉच इट, और मैं डेफिनेटली उस पर रिएक्शन देना बहुत पसंद करूँगा यार। आई मीन दैट इज़ फैंटास्टिक वीडियो टू वॉच इट यार। आई होप कि आप लोगों को भी जो है ना वो पसंद आया होगा डेफिनेटली। तो यार दैट वाज ऑल फॉर टुडेज रिएक्शन। तो प्लीज़ गिव अस अ थम्स अप, और सजेशन डेफिनेटली वो भी इम्पोर्टेंट है। और यार सबसे इम्पोर्टेंट बात तो यार सब्सक्राइब, यार सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मेरे वीडियोस कैसे देखोगे आप लोग।
तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को यार दबाना ना भूलिए। बेल आइकन दबाओगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Then definitely do watch the previous videos as well. Take care. Tata.